देखो गाइस, एक गन्ने वाला कुछ ज्यादा ही चालाक बन रहा था। अब देखो इसका लड़की क्या करती है। चलो अभी देखो। भैया एक गिलास गन्ने का जूस दे दो। यही दे दूं या दूसरा बना के? यही दे दो। बर्फ वाला दूं या बिना बर्फ वाला? बर्फ डाल के। कांच के गिलास में दूं या डिस्पोजर में? कागज के। फूल दे दूं या कटिंग? फूल दे दो। ले लो। रुक जा बेटा, अब तो तू गया। कितने हुए? 20 रुपए। अभी दे दूं या कल दे दूं? अभी दे दो। कैश कर दूं या ऑनलाइन? कैश दे दो कैश। चिल्लर दे दूं या नोट? नोट दे दो ना। नोट 10-10 की दूं या 20 की? अरे 20 की दे दो ना। 20 की लाल वाली दूं या हरी वाली? अरे हरी वाली दे दो ना। नोट राइट हैंड से दूं या लेफ्ट हैंड से? अरे राइट हाथ से दे दो ना। नोट ऐसी दूं या ऐसी? अरे जाओ जाओ।